गाइस मेरा मोबाइल खराब हो गया था इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया। तो फिर इस वीडियो में मैं बता रहा हूँ तो कैसे साउंड इफेक्ट क्रिएट करे। तो ठीक है, मैं इस ऐप का यूज करूँ माई पियानो। इसमें वॉइस वाला ये सेक्शन है, इस पर क्लिक करने के बाद सॉरी गाइस, तो मैं रिकॉर्ड करता था लेकिन इससे और मैं ऐसा करते रिकॉर्डिंग नहीं होगा। तो फिर रुकिए, मैं इसको करके दिखाता हूँ। तो फिर इसके बाद गाइस आपको कैसे चाहिए, नॉर्मल वाला चाहिए इनमें, फास्ट में चाहिए तो इनमें, और स्लो में चाहिए तो इनमें। तो अगर ऐसा करें ओके, तो फिर ये ताली की आवाज नहीं थी, मैंने तो बस दरवाजे में उंगली से खटखटाया कुछ ऐसे। ओके, बाय बाय गाइस।